शहर के लामुतनाही रेत के समंदर में एक गांव था जिसके लोग कहते थे कि यहाँ की हवाएं जख्मों को भी जानती हैं और राजों को भी। इसी गांव में मेहर नामी एक लड़की रहती थी। लंबे सियाह बाल, रेत जैसे रंग की आंखें और एक अजीब सी खामोशी उसकी शख्सियत का हिस्सा थी। मेहर बचपन से हवाओं की सरगोशियां सुन सकती थी। कभी कभी वो सुरों जैसी लगती, कभी फरियाद जैसी और कभी सहरा के पुराने किस्से सुनाती थी। लोग उसे आम लड़की समझते थे, मगर सहरा उसे हमेशा गैर मामूली मानता था। एक दिन मेहर अपने ऊंटों के साथ रेत के टीलों की तरफ गई। आसमान जर्द था, जैसे कोई राज छिपाए हुए हो। हवा बार बार एक ही सिमत में उसे धकेलती रही, यहाँ तक कि वो एक बड़े टीले के पास जा पहुंची। टीले की रेत गैर मामूली चमक रही थी, जैसे किसी ने उसमें चांद की रोशनी बंद कर दी हो। मेहर ने हाथ बढ़ाकर रेत हटाई तो नीचे एक सुनहरी नकाब निकला। नकाब जिस पर बारीक जादुई नक्शो निगार थे और उसकी आंखों में नीला शोला सा लरसता था। मेहर ने नकाब को छुआ ही था कि हवा जोर से गूंजी। उसकी आंखों के सामने मंजर धुंधला गया। पूरी फिजा यकायक बदल गई। मेहर एक ऐसे मंजर में खड़ी थी जो इस दुनिया का नहीं था। कदीम दौर का सहरा, जब जादू आम लोगों में बहता था। वहाँ एक जादूगरनी खड़ी थी। सुनहरी नकाब उसके चेहरे पर था और वो सहरा की कबाइल की हिफाजत कर रही थी। अचानक ताजिर सरदारों का एक गुरूह नमूदार हुआ, जिन्होंने धोखे से लोगों की जादुई ताकतें छीन लीं और उन्हें अपने खुफिया खजीनों में बंद कर दिया। जादूगरनी ने उनका मुकाबला किया, मगर आखिरकार उसे शिकस्त देकर उसका नकाब रेत में दफन कर दिया गया। फिर मंजर टूट गया। दुनिया दोबारा वैसी बन गई, मगर मेहर अब वो पुरानी मेहर न रही। नकाब ने उसे हकीकत दिखा दी थी, वो हकीकत जिसे सदियों से छिपाया गया था। हवा की सरगोशियां अब पहले से ज्यादा साफ थीं। मेहर, ये तुम्हारा वक्त है, हवा ने जैसे कहा। गांव पहुंचकर उसने बूढ़ी अम्मा जुलेखा से ये राज बताया, जो सहरा की तारीख जानती थी। जुलेखा ने सुनकर आह भरी। अब ताजिर सरदार अब भी मौजूद हैं। वो हमारे गांव वालों को कमजोर रखने के लिए हमारी खुफिया ताकतें इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर तुम नकाब की रहनुमाई का पीछा करो तो शायद सदियों पुराना जुल्म खत्म हो जाए। मेहर ने फैसला किया कि वो खामोश नहीं रहेगी। नकाब की आंखों में नीली रोशनी फिर से जगमगा रही थी, जैसे वो रास्ता दिखा रहा हो। अगले दिन वो रेत के बियाबान में निकल पड़ी। हवा उसके साथ थी, कदम कदम पर सरगोशियां करती हुई। कभी वो रास्ता बताती, कभी खतरा। कभी सहरा के जानवर उसके सामने आकर इशारे करते। लोकड़ी, हिरनी और यहाँ तक कि बाज भी जैसे उसके साथी बन गए थे। नकाब उसे दिखाता जाता कि खजाने कहाँ हैं, जहाँ कबाइलियों की ताकतें कैद थीं। पहला खजाना एक चट्टान के नीचे था, जहाँ एक छोटा सा संदूक पड़ा था। मेहर ने उसे खोला तो अंदर रेत की तरह चमकती हुई रोशनी थी। एक बूढ़े कबीले के बुजुर्गों की ताकत। रोशनी बाहर आते ही सहरा में एक नरम सा तूफान चला, जैसे उनकी दुआएं आजाद हो रही हों। दूसरा खजाना एक वीरान कुएं में था। वहां पानी की जगह माजी की चीखें थीं। मेहर ने नकाब पहनकर कुएं की गहराई में झांका तो उसके हाथ में रोशनी का एक गोला आया, जो कभी औरतों की शिफा देने वाली ताकत थी। गोला आजाद हुआ तो फिजा में खुशबू भर गई। तीसरा खजाना सबसे खतरनाक था। ताजिर सरदारों का मजबूत कला पत्थर से बना था, मगर उसके दरवाजे जादुई धागों से बंद थे। मेहर ने हवाओं से कहा, मेरी मदद करो, ये कैद सहरा की नजरों के सामने बर्दाश्त नहीं की जा सकती। हवा तेज हुई, फिर और तेज, यहाँ तक कि दरवाजे के धागे टूटने लगे। अंदर 4 बड़े संदूक थे। जैसे ही वो खुले, मुख्तलिफ रंगों की रोशनी आसमान तक उठ गई। जुर्रत, शिफा, बसीरत और आवाज की ताकत सब वापस सहरा में बिखर गई। कले की दीवारों से शोर उठा। ताजिर सरदार अपनी जादुई ताकत खोते हुए बाहर आए। उनकी आंखों में खौफ था। ये तुमने क्या किया? सरदार चीखा। मेहर ने नकाब पहनकर कहा, जो तुमने छीना था वो मैंने वापस कर दिया है। ये सहरा तुम्हारी लालच से आजाद हुआ है। हवा ने उसके गिर्द एक रोशन दायरा बना दिया। सरदार जितना भी चीखा, उसका जादू अब बेअसर था। वो जमीन बोस हो गया, जैसे उसकी ताकत रेत में तहलील हो गई हो। सब ताकतें आजाद होने के बाद सहरा बदला। टीले जो पहले बीमार लगते थे अब चमकने लगे। गांव वालों की आंखों में एक नई चमक थी।
जैसे वो अपनी असल पहचान दोबारा पा चुके हों। शाम को महर रेत पर बैठी थी, नकाब उसके हाथ में था। हवा ने सरगोशी की। महर, तुमने हमें आज़ाद किया है, अब ये नकाब तुम्हारी हिफाजत करेगा। तुम वो हो जो हवा की गवाही सुन सकती हो, तुम सहरा की आवाज़ हो। महर ने मुस्कुराकर नकाब को अपने सीने से लगा लिया। वो जानती थी कि अब वो सिर्फ एक लड़की नहीं रही, वो थर की नई मुहाफिज थी, जिसकी कहानी हवा आइंदा नस्लों को सुनाएगी।